गुड मॉर्निंग ऑल फ्रेंड्स। आज जानेंगे हम टीवी के बारे में। टीवी क्यों होती है, कैसे होती है और इसके इलाज के भी बारे में कि इसमें क्या क्या इलाज किया जाता है। क्षय रोग, हिंदी में हम इसे क्षय रोग कहते हैं और इंग्लिश में ट्यूबरक्लोसिस कहते हैं। यह एक दीर्घकालीन संक्रमण बीमारी है जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु से फैलती है। यह मुख्यतः फेफड़ों को प्रभावित करती है, लेकिन इसके अलावा यह आंतों, मस्तिष्क, आवरण, अस्थि यानी कि हड्डी, लसिका ग्रंथि, त्वचा व शरीर के अन्य ऊतकों को भी प्रभावित करती है। इसका जीवाणु एसिड फास्ट वैसिलाय है जिसे सूर्य की रोशनी तथा अल्ट्रावायलेट रेस के द्वारा नष्ट किया जा सकता है। इसके हम इंक्यूबेशन पीरियड यानी कि ये कितने दिनों में फैल सकता है या फिर अपना असर दिखाता है, तो क्षय रोग का उद्भवन काल 3 से 12 सप्ताह तक का होता है। इसके इंसिडेंट यानी घटने की हम बात करें तो सभी उम्र में यह रोग हो सकता है। इस रोग से पीड़ित रोगी भारत में अधिक हैं। वर्ष 2016 में 2.79 मिलियन रोगी थे और लगभग 2,20,000 मृत्यु प्रति वर्ष क्षय रोग के कारण होती है हमारे देश में। मोड ऑफ एक्शन यानी कि ट्रांसमिशन की हम बात करें कि ये किस प्रकार से फैलता है, तो ये बंदूक यानी ड्रॉपलेट्स इन्फेक्शन के द्वारा यानी कि छींकने से भी फैलता है। यदि हमने छींका और उसे हमने हाथों में लिया और उसी हाथ से हमने किसी चीज़ को पकड़ लिया और वो चीज़ किसी दूसरे बंदे ने पकड़ ली जो बिल्कुल नॉर्मल है, तो उसे भी टीबी के संक्रमण का खतरा बना रहता है। एक हिसाब से हम ये करें कि जिस कपड़े को हम यूज कर रहे हैं और वो कपड़ा कोई साधारण व्यक्ति पहन ले तो उसे भी टीबी का खतरा रहता है। यदि हम जिस गिलास से पानी पी रहे हैं या फिर जिस गिलास से खाना खा रहे हैं और उसी चीज़ों को इस्तेमाल कोई नॉर्मल इंसान कर ले तो उसे भी टीबी का खतरा रहता है। जैसे कि इसके अलावा यह अपरा प्लेसेंटा यानी कि जो प्रेग्नेंट लेडी होती है, यदि वो किसी बच्चे को यानी कि भ्रूण को जन्म देती है या फिर प्लेसेंटा जब भ्रूण अंदर होता है तो प्लेसेंटा के द्वारा उस बच्चे को भी टीबी का खतरा रहता है। संक्रमित व्यक्ति द्वारा संक्रमित व्यक्ति नॉर्मल व्यक्ति को हो जाता है टीबी। हम क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की हम बात करें तो इसके शुरुआती लक्षण यानी ईयरली सिम्टम्स जैसे कि बुखार, थकान, खांसी, सीने में जकड़न, खून की उल्टियाँ होना, रात के समय माथे पर पसीना आना, अस्वस्थता, वजन में कमी, दर्द, भूख में कमी, ये सारे इसके सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं यानी कि लक्षण इन्हें हम हिंदी में कहते हैं। ये भी सिम्टम्स होते हैं विलंबित लक्षण हम इन्हें बोलते हैं जैसे कि लेट सिम्टम्स। इनके लिए श्वसन तकलीफ होती है, इसमें लालिमा होता है, जांच पर मंदाता, पीला पड़ना, कमजोरी आना, सांस लेने में सीटी की आवाज़ आती है, बुखार का बने रहना, रक्ताल्पता यानी खून की कमी हो जाती है जिसे हम इंग्लिश में एनीमिया भी कहते हैं, वजन कम होना यानी कि वेट लॉस हो जाता है, घर घर आवाज़ करना, हमारे अंदर बीजिंग की आवाज़ आती है जिसे हम घर घर की आवाज़ कहते हैं। इसके डायग्नोसिस की हम बात करें तो कैसे पता करें कि ये दिक्कत है या नहीं है, तो बीमारी के इतिहास से हम शारीरिक परीक्षण से हम देख सकते हैं जैसे कि खून की जांच में ESR और TLC, बलगम की जांच में AFV, ट्यूबरक्यूलिन टेस्ट भी हम करते हैं। इसमें इंट्राडर्मिनल मार्ग द्वारा 0.1 ml ट्यूबरक्यूलिन प्रोटीन प्यूरिफाइड ड्राइवेट इंजेक्ट करवाई जाती है जिसे 48 से 72 घंटे तक अवलोकन में रखते हैं तथा उसमें आकार वृद्धि एवं 10 mm है तो टेस्ट पॉजिटिव माना जाता है। रेडियोलॉजिकल परीक्षण यानी टेस्ट, एक्सरे एवं CT स्कैन भी हम करा सकते हैं इसके डायग्नोसिस में, यानी कि जांचों में हम CT स्कैन, एक्सरे वगैरह करा सकते हैं। इसके हम प्रावधान यानी कि मैनेजमेंट की बात करें यानी उपचार प्रबंधक की हम बात करें तो क्षय रोग का उपचार लंबे समय तक चलता है जिसके लिए प्रति क्षय रोग चिकित्सा, एंटी ट्यूबरक्लोसिस थेरेपी, ATTP का उपयोग किया जाता है जिसमें कुछ दवाइयाँ भी दी जाती हैं जैसे कि प्रथम क्रम की औषधियाँ। जैसे फर्स्ट लाइन ड्रग की हम बात करें तो क्षय रोग के अधिकांश मरीजों का उपचार फर्स्ट लाइन ड्रग के द्वारा सफलता से किया जा सकता है जिसमें कुछ ये दवाइयाँ होती हैं जैसे आइसोनिंडाजाइड, रिफाम्पिसिन, इथाम्ब्यूटोल और स्ट्रेप्टोमाइसिन एवं पैराजिनामाइड, ये दवाइयाँ फर्स्ट एड ड्रग्स की होती हैं। द्वितीय क्रम की हम औषधियों की बात करें तो सेकंड लाइन ड्रग्स की कई बार फर्स्ट लाइन ड्रग के प्रति अवरोधक विकसित हो जाती हैं तथा इसके दुष्प्रभाव बढ़ने लगते हैं, इसलिए इनकी जगह सेकंड लाइन ड्रग्स का उपयोग किया जाता है जिसमें कई सारी ये दवाइयाँ दी जाती हैं साइक्लोसरिन, इथियोनोमाइड, PAS और कैप्रोमाइसिन एवं कैनामाइसिन।
ये दवाइयाँ टीबी में दी जाती हैं सेकंड लाइन में। अगर हम अन्य औषधियों की बात करें टीबी में, तो क्षय रोग के मरीजों के लिए कुछ अन्य प्रकार की दवाइयाँ भी काम में ली जाती हैं। औषधि प्रतिरोधक रोगियों ड्रग्स रेजिस्टेंस केसेस में कई सारी ये दवाइयाँ भी दी जाती हैं, जैसे रिफाम्पिसिन, एमिकासिन, एम्पिसिलिन एवं इमिप्रिनेम। इसके अलावा स्टेरॉयड जैसी प्रेडनिसोलोन 1 से 2 mg पर किलोग्राम पर डे 6 सप्ताह से लेकर 3 महीने तक दी जा सकती है। डॉट्स की हम बात करें तो भारत में लगभग संशोधित राष्ट्रीय क्षय रोग नियंत्रण संक्रमण के तहत डॉट्स ट्रीटमेंट शॉर्ट कोर्स के द्वारा भी क्षय रोगों के मरीजों का सफलतापूर्वक उपचार किया जा सकता है। डॉट्स नियमित भारत में 1997 में शुरू की गई। इसका उद्देश्य प्रभावी औषधि एवं दवा लेने की विधि द्वारा रोग मुक्त सुनिश्चित करना है। संपूर्ण उपचार स्वास्थ्य कार्यकर्ता के देखरेख में होता है। ये स्पेक्ट्रम समीर माइक्रोस्कोपिक रोगी की पहचान, मानकीकृत उपचार एवं दवा की आपूर्ति और मानव रिकॉर्डिंग एवं रिपोर्टिंग प्रणाली, ये सब सरकारी अस्पतालों में की जाती हैं। डॉट्स के तहत उपचार की हम बात करें तो नया रोगी जो होता है उसे HRZE इंटेंसिव फेज तथा 4HRE कंटिन्यूएशन फेज में दिया जाता है, और पुराना रोगी की हम बात करें तो HRGE इंटेंसिव फेज तथा 5HRRE कंटिन्यूएशन फेज में दिया जाता है। और मैनेजमेंट की हम बात करें तो रोगी को संपूर्ण आराम प्रदान कराना होता है, जैसे कि क्षय रोग से ग्रसित रोगी को पृथक रखना चाहिए तथा अन्य लोगों को बंदूक संक्रमण यानी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से बचाना चाहिए। रोगी की व्यक्तिगत साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए तथा उसे निरोग संवादन कमरे वेलनेस यानी कि रूम में रखना चाहिए ताकि उसे साफ सफाई ताज़ा हवा मिल सके। रोगी को खांसते समय रुमाल का प्रयोग करने तथा बलगम को स्पेटम में ही डालने के लिए कहें और बलगम को जल्द से जल्द नष्ट कर दें। रोगी के जैविक चिन्हों जैसे कि BP, TPR को लगातार जांच करते रहना चाहिए तथा प्रति सप्ताह वजन लेना चाहिए। रोगी के परिजनों को रोग की संपूर्ण जानकारी तथा इसके इलाज के महत्व के बारे में शिक्षित करना चाहिए। इसके रोकथाम की हम बात करें तो क्षय रोग से बचाव के लिए नवजात शिशुओं को राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम के अनुसार जन्म के समय BCG का टीका लगाया जाता है सरकार द्वारा। तो उस समय जब कोई बच्चे का जन्म होता है तो उसे BCG का टीका आवश्यक लगवाएं। कुछ घरवाले क्या करते हैं कि जब भी सरकारी अस्पतालों में इंजेक्शन लगवाया जाता है या टीकाकरण होता है तो वो वहाँ पे अपने बच्चों को नहीं भेजते हैं। कभी कभी क्या होता है, ये BCG या फिर किसी तरह का टीकाकरण लगने से फीवर आ जाता है थोड़ा बहुत, तो परिवार वाले उस फीवर के डर के कारण ये BCG का या फिर किसी अन्य टीकाकरण नहीं करवाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। यही आगे चल के काफ़ी समय में मतलब बच्चे के लिए आगे चले बड़ी बीमारी के कारण बनते हैं। क्षय रोग के लंबे समय तक एवं उपचार के बारे में जन समुदाय को शिक्षित करना चाहिए। इसके बचाव के लिए व्यक्तिगत साफ सफाई तथा अपने आसपास का वातावरण को भी स्वच्छ रखना चाहिए। इसमें अगर हम बात करें कि क्या खाएं और क्या ना खाएं, तो टीबी में क्या खाया जाता है ये अगर हम बात करें तो ताज़ी सब्जियां और फल, घिया, तोरी, टिंडा, परमल, करेला, पत्ता गोभी, फूल गोभी, ब्रोंकली, चुकंदर, खीरा, टमाटर और हरे पत्तेदार सब्जियां, सेब, संतरा, अनार, नारंगी, अमरूद, अनानास, पपीता, एवोकाडो, ये सारी चीज़ें खाई जा सकती हैं। इसके अतिरिक्त जैसे कि काजू, बादाम, जुवानी, चिलगोरा, किशमिश, अखरोट तथा कम चिकनाई युक्त तेल से बने पदार्थ रोगी को दे सकते हैं। दूध तथा दूध से बने पदार्थ रोगी को दे सकते हैं। अंडा, मांस, मछली जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं ले सकते हैं। आइए अब बात करते हैं क्या ना खाएं। प्रोसेस्ड मीट ड्रिंक्स का सेवन, ग्रीन टी इत्यादि मात्रा में ना पिएं, चाय का सेवन न करें, अत्यधिक मात्रा में कॉफ़ी का सेवन न करें, तंबाकू का सेवन न करें, सिगरेट बिल्कुल ही ना पिएं, अल्कोहल का बिल्कुल इस्तेमाल न करें, शराब भी बिल्कुल ना पिएं, अत्यधिक मात्रा में मसाला और नमक का सेवन ना करें। यही सारी इंडिकेशंस आप ध्यान में रखें और मरीज़ आपका जल्द से जल्द ठीक हो जाएगा। मस्त रहिए, खुश स्वस्थ रहिए और वीडियो देखते रहिए। थैंक यू।